guys, now let's get start the making of our today's recipe, which is अफगानी चिकन बार्ले सूप. और ये बहुत मज़े का बनता है एंड आई मस्ट से कि आप लोग उसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा. दिस इज़ हाईली रिकमेंडेड सूप. ठीक है जी हाँ, एंड यू विल डेफिनेटली fall in love with that soup. Okay ji, so here I am taking 1 cup of barley. This is also called the pearl barley and it is easily available in supermarkets. ठीक है, तो आपको आराम से मिल जाएगा. तो हमने यहाँ पे ले लिया 1 cup of pearl barley. Okay, then what is the next step? What I did in the night, I soaked this 1 cup of barley into the warm water, and now I'm going to wash it very well and I will boil it till the barley will get soft. Okay, so after washing this I will boil it. So guys, ये देखिए our barley is boiled now, is soft and tender and well boiled. So what is the next step? चलें आपको बताती हूँ. So here's now let's get start the second step of our today recipe, which is अफगानी चिकन सूप. So आप देखा मैंने एक हैवी बॉटम की पतीली जो कि मेरी मोस्ट फेवरेट है बिकॉज मेरी अम्मी ने मुझे दी है ये. तो अब हम बनाएंगे चिकन स्टॉक. So what I have done, I have taken this 2 chicken breast, okay, and now I'm going to add warm water. ठीक है, ये 1 liter. So I have added 1 liter of water in it, and then I'm going to put some whole spices, which includes cumin seeds, small onion, cardamom, black cardamom, corns, cinnamon, garlic cloves, 4-5, and 1 red chili. ये इसको हम कहते हैं dry red chili. ठीक है, एंड सम बे लीव्स एंड दिस इज़ द क्लोव्स. सो जितना भी मिक्स गरम मसाला वो सारा, गार्लिक और अनियन छोटी सी, ये हम सारा इसमें ऐड कर देंगे बिकॉज वी नीड द स्टॉक. ठीक है, ये हमने डाल दिया. सो अब क्या करना है, इसको हम थोड़ी देर पकाएंगे एटलीस्ट 15 to 20 मिनट्स. तो उसमें थोड़ा सा चिकन ये टेंडर हो जाएगा. उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक और चीज़ विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस अफगानी चिकन बार्ले सूप. तो चलें इसको हम छोड़ते हैं एटलीस्ट 20 मिनट्स एंड आई विल टेल यू व्हाट वी हैव टू ऐड इन इट आफ्टर 20 मिनट्स. सो व्यूअर्स, यू कैन सी हियर द स्टॉक इज रेडी. चिकन स्टॉक इज रेडी एंड द ब्रेस्ट आर सॉफ्ट एंड टेंडर. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू टेक इट आउट. ठीक है, और इन दोनों ब्रेस्ट को आई विल टेक इट आउट एंड स्ट्रेन दिस स्टॉक. So as you can see, I have separated this chicken breast and I will chopperize it into the chopper. ठीक है. So now next step, आप देखें कि मैंने यहाँ पे जो इसका चिकन स्टॉक था, I strained it very well and now I'm going to put 1 chopped carrots. ठीक है, just 1 carrot वो हम इसमें डाल दिए. So अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे till the carrot will get soft and tender. It will take hardly 5 minutes. Okay. Now what I'm going to do next step, I'm just going to chopperize the chicken breast. So here as you can see, I have chopperized this 2 chicken breast and you can see this is finally shredded. ठीक है. So viewers, now let's get start the cooking of our today's recipe, which is Afghani chicken soup. So you can see I have taken here 4 tablespoons of olive oil and now I'm going to put 1 large chopped onion in the oil. जी हाँ, 1 large onion finely chopped. और हमें इसको हल्का सा सॉटे करना है. No need to be brown or goldenish color. No, just saute it so the aroma of this onion comes out. ठीक है, और ये थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो जाए. सो इट विल टेक हार्डली 2 to 3 मिनट्स एंड देन आई विल शो यू द रेस्ट ऑफ द प्रोसीजर. हे गाइस, यू कैन सी आवर अनियन इज ट्रांसपेरेंट नाउ. और थोड़ी सी गोल्डन भी हो चुकी है. दैट्स ओके बिकॉज आई गॉट दिस समवेयर. नाउ आई एम गोइंग टू ऐड दिस श्रेडेड चिकन. बिस्मिल्लाह. ये देखिए, ये हमने इसमें डाल दी और अब हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स. ओके, ये देखें. ठीक है, और हम क्या करेंगे जनाब, इसमें हल्का सा थोड़ा सा पानी, आई मीन स्टॉक जो हमने यूज़ किया था वो हम इसमें यूज़ करेंगे. दिस सेम स्टॉक हियर. ओके, आई एम यूजिंग दिस वन. ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर दिया
And now I'm going to add ginger and garlic paste. And written recipe के लिए you must follow me on my Facebook page, so you can get the written recipe with the correct measurement of each and every spices there. ठीक है? So I have added ginger garlic paste and now I'm going to mix it very well. और हम इसको पकाएंगे इसके साथ एटलीस्ट फॉर 2 to 3 एटलीस्ट 2 minutes. तो इससे क्या होगा कि जो जिंजर गार्लिक का एरोमा है और जिसका टेस्ट है सही है, ये चिकन के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा. सो इसके बाद क्या होगा, आई विल टेल यू आफ्टर 2 minutes. So guys, you can see after 2 minutes the chicken looks like that. And now I'm going to add some spices. So salt for your taste, black pepper crushed, इस तरह से जो क्रश्ड होती है. ठीक है, as per your taste. ज़्यादा अगर आपको टेस्ट पसंद है या कम पसंद है so you can adjust as per your taste. ठीक है जी, ये चला गया. And now white pepper powder. ठीक है, जिसको हम कहते हैं सफ़ेद मिर्च. और अब इसमें जाएगा हल्दी, टर्मेरिक पाउडर. ये थे इसके टोटली स्पाइसेस. कितने ज़रा से स्पाइसेस थे. एंड यू द रीज़न वाई आई लव अफगानी एंड ईरानी फूड बिकॉज इनके स्पाइसेस बहुत कम होते हैं और फूड का जो टेस्ट होता है वो ओ माय गॉड माइंड ब्लोइंग होता है. सो मैंने जब ये सूप पिया था एक अफगानी शॉप पे, ठीक है, तो आई एम फैन ऑफ दिस सूप, तो मैंने डिसाइड किया कि चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ. ठीक है, ये देखें, ये हो गया. इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा स्टॉक. ये देखें, ठीक है, थोड़ा सा डालेंगे और इसको अगेन मिक्स इट वेरी वेल. ठीक है जी, इसको मिक्स करती हूँ मैं और इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी बार्ले. ठीक है, लेट मी शो यू. जो मैंने आपको बताया था मैंने इसको बॉईल कर लिए हैं और इट्स हियर. सो ये देखें दिस. सो आई एम गोइंग टू पुट दिस बार्ले इनटू द चिकन. So guys, you can see I have added the boiled barley in the chicken and mix it very well. And now I'm going to put this chicken stock in it. Hey guys, you can see I have added everything in the soup like barley जो बॉयल थे वो और स्टॉक जो हमने चिकन का बनाया था. तो आप देखिए दिस इज़ द राइट कंसिस्टेंसी. इससे ज़्यादा पतला और इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं. दिस इज़ द राइट कंसिस्टेंसी. बट अगेन इफ़ यू वांट टू ऐड मोर स्टॉक so you can add, but this is the right consistency of this too. And trust me, it looks so yummy, so delicious. And मैं आपसे ज़रूर इस रिक्वेस्ट करूँगी कि you must try this soup and you will gonna fall in love with this soup and make it again and again. बहुत अच्छा, बहुत ज़बरदस्त बनता है. और इसमें जौ है और जौ आपको पता है बार्ले really really good for the health. So guys, अब मैं इसको छोड़ूंगी एटलीस्ट फॉर 5 minutes. So it will cook more and everything will get mixed together. So after 5 minutes I will tell you what is the next step. It's almost done, but there is a few magic left in it. So I will see you after 5 minutes. Hey viewers, ये देखिए 5 minutes हो गए हैं and soup is so yummy, so delicious. And now I'm going to add coriander, fresh coriander. ठीक है, basically इसमें parsley जाती है, but I don't have the parsley at the moment, so I'm adding this coriander. ठीक है, यानी कि हरा धनिया. ठीक है, ये हमने डाल दिया. इसको करेंगे अच्छे से मिक्स. ये देखें, ये देखें, अच्छे से मिक्स कर दिया और हमारा सूप हो गया है रेडी. एंड नाउ आई एम गोइंग टू सर्व इट एंड शो यू द फाइनल लुक. Hey guys, so this is the final presentation of our today's recipe, which is the chicken Afghani barley soup. I hope कि आप लोगों को मेरी ये आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी. एंड आई मस्ट से कि ज़रूर ट्राई कीजिएगा. दिस इज़ हाईली रिकमेंडेड रेसिपी फॉर ऑल ऑफ़ यू. ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा एंड देन लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स. एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करें. और मैं आपको एक दफ़ा फिर क्लोजर लुक दिखा देती हूँ इस सूप का, जो कि है अफगानी चिकन बार्ले सूप. इट्स सो टेम्पटिंग एंड यू कैन सर्व इट
विद द लेमन, जस्ट लेमन इसक्यूज़ करें और इसको इंजॉय करें। सो ये देख लें आप, इट्स लुक सो यमी। और आपने देखा कि कितने कम चीज़ों से ये कितना हेल्दी एक सूप रेडी हुआ है। सो गाइस, ये थी मेरी आज की रेसिपी। आई होप यू लाइक इट। इंशाल्लाह ताला आई विल सी यू सून इन अदर एक्साइटिंग वीडियो। टिल देन टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ। अल्लाह हाफिज़।